ये देखो मेरी फ्लोई को जम्हाई ले रही है और अभी सोकर जगी है, तो इसलिए उसने जम्हाई लिया। और देखो अभी कैसे शैतानी कर रही है, और किसी को परेशान करना में इसको अच्छा लगता है, और ये परेशान करती है और फिर इसे चोट भी बहुत गहरा लगता है, और ये फिर चोट लगने के बाद फिर सुस्त पड़ जाती है। देखो ये कैसे कर रही है।